आज हम सीखेंगे खांसी की दवाई कफ सिरप कैसे बनाते हैं। सो वेलकम बैक टू आवर न्यू मिनी व्लॉग सीरीज डे 77। तो कैसे हैं आप लोग। कफ सिरप बनाने के लिए सबसे पहले पढ़ लेते हैं प्रोसीजर और ले लेते हैं केमिकल। सुक्रोज सिंपल सिरप बनाने के लिए, फ्लेवर के लिए पिपरमिंट ऑयल, सिट्रिक एसिड पीएच मेंटेन करने के लिए, ग्लिसरीन स्मूथ टेक्सचर के लिए, मिथाइल पैराबीन एज प्रिजर्वेटिव, मिथाइल रेड एज कलरिंग एजेंट, अमोनियम क्लोराइड एज एपीआई, सॉल्यूशन के बेस के लिए डिस्टिल वाटर। फर्स्ट स्टेप में आपको ग्लासवेयर को अच्छे से वॉश एंड क्लीन कर लेना है एंड एज पर रिक्वायरमेंट कर लेना है केमिकल्स को वे। बीकर में लें 16 ग्राम ऑफ सुक्रोज 8 ml ऑफ वाटर में अच्छे से डिसोल्व कर लें। फुल्ली डिसोल्व करने के लिए इसे हीटिंग मेंटल पर हीट करते हुए कंटिन्यूअस स्टीरिंग करें। दूसरे बीकर में 10 ml डिस्टिल वाटर लें और उसमें अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट डिसोल्व करें और दोनों सॉल्यूशन को आपस में अच्छे से मिक्स कर दें। फिर इसमें फ्यू ड्रॉप्स ऑफ पेपरमिंट ऑयल को ऐड करें। फिर स्मूथ टेक्सचर के लिए ग्लिसरीन को ऐड करें। पीएच मेंटेन करने के लिए इसमें सिट्रिक एसिड को ऐड करें। शेल्फ लाइफ इंक्रीज करने के लिए अब इसमें डालना है मिथाइल पैराबीन। अब इसमें कलरिंग एजेंट मिथाइल रेड को ऐड करना है ताकि ये दिखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। अगर जरूरत लगे तो आप इसे फिल्टर भी कर सकते हो। और फाइनली हमारा खांसी की दवाई कफ सिरप बनके तैयार है और क्लीनिंग टेस्टिंग के बाद ये यूज करने के लिए बिल्कुल तैयार है। ऐसे ही फार्मेसी रिलेटेड ब्लॉग्स के लिए फॉलो करना ना भूलें।